Hello guys, welcome or welcome back to my channel. So today I am going to show you my AM and PM skincare routine. As you can see, I have some acne and stuff, but it's really much better than how it was a month back. I don't know, because of hormonal changes, or no, I don't know the reason of purging or breakout, but touch wood, it's better. So I'm going to show you today my simplest skincare routine. I don't go for complicated tons of serums and tons of creams and stuff, no. And honestly, ye ek saal se main kar rahi hun bas, so I don't want to jump into anything. Aur wo trends mujhe follow nahi karne ke bhai tretinoin and retinol and this and that. I know it's good if it suits you, best thing, but I don't want to risk it. Also, I don't want to do, because everybody is doing. I am not going to do anything to harm my skin just to show for the video or for the vlog. मैं इस वीडियो में जितनी प्रोडक्ट्स आपको दिखा रही हूँ या दिखाने वाली हूँ, वो सारे के सारे मेरे डर्मेटोलॉजिस्ट ने मुझे रेकमेंड किया है. कुछ कुछ चीज़ें मैं 10 साल से यूज़ करती आ रही हूँ, प्रिस्क्राइब बाय माय डर्मेट. सो फ्यू इयर्स अगो आई वाज डायग्नोस्ड विद PCOS एंड मुझे बहुत ही ज़्यादा सिस्टिक एक्ने पूरा जॉ लाइन भर के हुए थे. एंड सिंस देन आई हैव बीन वेरी कॉशियस अबाउट द प्रोडक्ट्स आई यूज ऑन माय फेस और ऑन माय बॉडी. सिंस देन आई ओनली एंड ओनली ask my dermat and use any product on my face. Or so bahut hi simple hai, and my skin keeps on changing according to the weather and stuff. To abhi filhal jis tarah ka mausam hai Bangalore mein, us type meri skin normal hai, not too oily, not too dry. To us hisab se I'm using the products. So without further delay, let's start with the video. So I'm done with shower and you can see this is bare skin, kuch bhi nahi laga hai. And I use this towel for my for drying my hair. So let's start with this first treating the acne, that is called spot treatment. तो recently periods हुए, अभी ये second day है या third day है मेरे periods का, तो pimples of course होंगे ही, मुझे बचपन से ऐसा होता आ रहा है. So I just use this clindamycin. Again, it was prescribed by my dermat. तो बहुत ही thin layer मैं लेती हूँ and I apply only on the areas where I have pimples या breakout और जो भी बोलो. तो देखा, see how, मतलब कितना minimal product लेके I am using this. और जहाँ जहाँ मुझे लग रहा है मैं थोड़ा थोड़ा लेके I am just going to apply the ointment over there. This is called spot treatment. Now आपको दिखेगा भी नहीं उस तरह से लगाए. Meanwhile ये जब तक dry होता है तो I'll put some lotion on my body. तो I use this lotion, coconut flavor का है and it smells really good. Almost ख़त्म हो गया, I have to repurchase this, but it's suiting my skin, so I always apply this. I've been using this for more than a year now. And now once it's done, I apply, देखो ये पूरा dry हो गया है, so it takes hardly around 5 minutes to dry. और उसके बाद मैं ये benzoyl peroxide लगाती हूँ. Again I'm taking a very minimal product और उसका thin layer बना के I apply only on the areas where I am purging. So this is how it's done. Very very thin layer of benzoyl peroxide. Again बाल बिल्कुल नहीं आने चाहिए because it has bleach. और ये लगा के please सो मत जाना, बेडशीट ख़राब हो जाएगी, पूरा ब्लीच लग जाएगा. Now after 1 hour I'm going to wash it off. तब तक इसको ऐसे ही रखते हैं. 1 hour हो गया है, बाल भी काफ़ी सूख चुके हैं. So usually when my hair is damp, मतलब little bit of wet or little dry उस type का होता है, तो I apply this
सीरम एंड आई टेक लिटिल बिट ऑफ प्रोडक्ट और उसको अच्छे से पाम में रब करके सिर्फ और सिर्फ एंड में लगाती हूँ, नॉट ऑन द स्कैल्प, और इससे फ्रिज कम हो जाती है. सो आई हैव बीन यूजिंग दिस अगेन फॉर अ ईयर नाउ, तो आई लाइक इट. सो आई एम डन विथ दिस. अभी एक घंटा हो चुका है तो आई एम गोइंग टू वॉश माई फेस एंड येस आई शो माई हेयर केयर जो बहुत ही सिंपल है इन माई नेक्स्ट व्लॉग. नाउ इट्स 1 आवर, लेट मी फर्स्ट वॉश माई फेस. तो मैं पहले रिंस करूँगी फेस को अच्छे से टू रिमूव द प्रोडक्ट. देन आई यूज़ टू टाइप्स ऑफ क्लेंजर. तो अभी फ़िलहाल मैं सिटाफिल का क्लेंजर यूज़ कर रही हूँ, अदरवाइज़ इसके अलावा मैं न्यूट्रोजिना का यूज़ करती हूँ. सो जस्ट थोड़ा सा लेके अच्छे से पूरे फेस पे लगा के आई एम गोइंग टू क्लेंज माय फेस एंड वॉश इट नाइसली थरली सो दैट द ऑल द प्रोडक्ट इज़ रिमूव्ड एंड नथिंग इज़ ऑन माय फेस. फिर हल्का सा डैब करके आई एम गोइंग टू वाइप माय फेस. Now I'm using this Nymax D gel. It is a niacinamide gel. I didn't wanted to purchase expensive serums niacinamide के, तो ये सेम ही रिजल्ट देता है जो एक एक्सपेंसिव सीरम देता है. बट आई बॉट फ्रॉम लोकल फार्मेसी जो मतलब 2 मिनट की दूरी पर है मेरे घर से. अच्छे से आई रब इट ऑन माई फेस ऑन माई नेक एरिया. आफ्टर दैट स्टेप आई यूजुअली अप्लाई दिस सनस्क्रीन प्लस मॉइस्चराइजर, बट टुडे आई एम नॉट स्टेपिंग आउट एट ऑल. आई एम गोइंग टू बी स्टेइंग एट होम. आई हैव नो प्लान्स ऑफ गोइंग आउट, सो आई एम स्किपिंग द सनस्क्रीन टुडे. बट दिस इज वॉट यूजुअली आई यूज, इट सूट्स माई स्किन. आई हैव बीन यूजिंग दिस सिंस लाइक कॉलेज डेज, सो मोर देन 10 years नाउ. सो आई यूज इट every day if I'm stepping out. Today I'm not going out anywhere, so I'm skipping the sunscreen. But if you are going out, please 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 apply this. This is very very important step. Since I'm not going out, I'll be applying only the moisturizer here, this one. But earlier I used to apply this one. I don't know, I think I am purging because of this thing and it is not suiting my skin. Before this brand I was using Minimalist and it was working perfectly. Meri buddhi brushed ho gayi thi jo maine ye order kiya. It's not suiting my skin. I'm purging badly, so I have stopped using this. I'll just use this Cetaphil cream. That's it. So applying the cream on my face, this is a very nice moisturizer. I really love it. I've been using it for a long time now and I can definitely recommend it to you if you have a normal skin or dry skin. But if you are very dry, then I cannot take any guarantee for it. I'll see you during my PM skincare now. सो आई वॉज वॉचिंग टी वी और एकदम से मेरे ऊपर सनलाइट आ रही थी, तो आई थॉट आई शो यू गाइज माई स्किन कैसी लग रही है. आई रियली आई एम लविंग द प्रोडक्ट्स विच आई हैव बीन यूजिंग एंड इट ग्लोज माई स्किन. सो इट्स नाइट और अभी आई शो यू माई पी एम स्किन केयर रूटीन. तो ये था सिंपल का फेस वॉश. उससे मैंने फेस वॉश किया, डबल क्लेंज करती हूँ, उसके बाद फिर से वही सिटाफिल का क्लेंजर यूज़ करके आई वॉश इट ट्वाइस एंड दिस इज़ हाउ यू शुड डू इट टू. यू शुड क्लेंज योर फेस ट्वाइस एट नाइट बिकॉज पूरे दिन में जो डर्ट और गंदगी भरती है फेस पे, उससे तो अच्छा है बेटर 2 times करो. देन आई यूज़ दिस बकुचुअल ऑयल फ्रॉम मॉम्स को. आई हैव बीन यूजिंग दिस फॉर 1 year. इतना कुछ रिजल्ट देता नहीं है पर मेरी स्किन को सूट कर गया है तो मैं करती हूँ. बट ऑल्सो इट्स पैकेजिंग इट्स वेरी वर्स्ट. ये 3री बार मेरी बॉटल ऐसी टूटी है, सो आई वोंट रिकमेंड. बट एनी वेज, सो नाउ यू कैन यूज़ दिस नाइसिनामाइड ट्वाइस इन अ डे, बट आई डोंट यूज़ इट. मैं ऑयल के बाद सीधा सिटाफिल क्रीम लगाती हूँ. आई डोंट रिक्वायर नाइसिनामाइड ट्वाइस अ डे राइट नाउ क्योंकि मैंने अभी 1-2 महीने पहले इंट्रोड्यूस किया है मेरे स्किन केयर में. सो अभी फ़िलहाल मैं सिर्फ 1 in a day लगाती हूँ. नाउ आई हैव पिगमेंटेशन ऑन माई एल्बोज एंड नीज़,
तो उसके लिए आई यूज दिस ग्लाइकोलिक 6. नाउ अगेन दिस इज़ अ फार्मेसी प्रोडक्ट, तो मैंने नियर बाय फार्मेसी से ली है. आई टेक वेरी बिट अ लिटिल बिट ऑफ प्रोडक्ट एंड रब इट ऑन द पिगमेंटेड एरिया. नीज में भी लगा देती हूँ एंड टोज में भी है मुझे थोड़ा बहुत. और फिर ये सब करने के बाद सिंस आज ही मैंने बाल धोए थे तो मुझे थोड़े हाइड्रेटेड रखने थे, सो आई यूज़ दिस हायलुरोनिक नाइट क्रीम बालों के लिए है, तो आई यूज़ दैट. और कुछ इस तरह से मेरी स्किन लगती है. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग.